हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे न्यू वीडियो में। दोस्तों आज हमारे पास ये डिलक्स है। इसमें दोस्तों जब इसकी क्लच छोड़ते हैं ना, इसमें गूं गूं की आवाज़ आती है। इसमें प्राइमरी गियर की आवाज़ है। हम आपको स्टार्ट करके चेक कराते हैं पहले। दोस्तों आप देख सकते हैं जो इसमें गूं गूं की आवाज़ कर रही है, प्राइमरी गियर की आवाज़ है। हम इसको खोल के चेक करते हैं। दोस्तों इसको खोल के हम पहले चेक कर लेते हैं क्या दिक्कत इसमें प्राइमरी गियर में है। दोस्तों एक किक वगैरह खोल लिया हमने, इसकी क्लच की तार किक। अब क्लच टापा खोलते हैं इसका। क्लच टापा बाहर निकालते हैं इसका आराम से। ये वेट प्लेट के नट खोलते हैं इसके। वेट प्लेट बाहर निकालते हैं। ये वेट खोलते हैं इसका। ये क्लच कटोरी खोलते हैं इसकी। क्लच प्लेट खोलते हैं। ये क्लच के नट खोल लिया हमने इसके। अब स्प्रिंग बाहर निकालते हैं इसका। ये छड़ी वाला नट खोलते हैं। क्लच प्लेट बाहर निकालते हैं इसको। क्लच कटोरा बाहर निकालते हैं। दोस्तों ये क्लच खोल लिया हमने। अब इसका प्राइमरी गियर निकाल के देखते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं इसका प्राइमरी गियर में बहुत ही ज़्यादा निशान आ रहे हैं। इसी के कारण ये आवाज़ आ रही है इसमें गूं गूं की। ये देख सकते हो आप, इसमें बहुत ही ज़्यादा निशान है। ये देख सकते, इसी की वजह से है इसमें बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है। हम इसमें हीरो का जेन्युइन प्राइमरी गियर डालते हैं। दोस्तों हमारे पास ये हीरो का प्राइमरी गियर है, बिल्कुल जेन्युइन। आप देख सकते हैं इसकी लिस्ट है 290 रुपये। हम इसको ओपन करते हैं दोस्तों हमारे पास ये हीरो का है ओरिजिनल। अब इसको फिटिंग करते हैं। डाल देते हैं प्राइमरी गियर। क्लच कटोरा लगाते हैं। दोस्तों हम इसको पहले फिटिंग कर लेते हैं, फिर आपको इसकी आवाज़ सुनाएंगे। इसमें आवाज़ चेंज हुई या नहीं हुई है, कि जो प्राइमरी गियर की आवाज़ थी वो ख़त्म हुई या नहीं हुई है। पहले हम इसको फिटिंग करके फिर मिलते हैं दोस्तों हमने इसका क्लच फिट कर लिया है प्राइमरी गियर डाल के। अब स्टार्ट करके देखते हैं इसकी आवाज़ ख़त्म हुई या नहीं। दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें अब कोई भी आवाज़ नहीं है। जो प्राइमरी गियर की आवाज़ थी वो बिल्कुल सेट हो गई है, इसकी ख़त्म हो गई है। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।